चिकन विंग्स। इसके लिए जो मैंने अज्जा लिए हैं वो आधा किलो चिकन है। इसमें मैंने आधा कप सिरका डाला है, 1 चम्मच नमक डाला है। अब मैंने इसे मिक्स करके आधे घंटे के लिए छोड़ दिया है। विंग्स की जो मैंने मसाले स्पाइसेस लिए हैं वो हैं पिसी हुई लाल मिर्च 1 टेबल स्पून, काली मिर्च 1/2 टेबल स्पून, नमक 1/2 टेबल स्पून दिया है। अब मैं इसमें जो डाल रही हूँ अदरक लहसुन है 1 टेबल स्पून, लाल मिर्च, नमक, काली मिर्च। अब मैं इसे मिक्स करूँगी। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ चुकी हूँ। अब मैं इसमें एक एक करके डालूँगी। अब मैं इसको मिक्स करूँगी। अच्छी तरह इसे मिक्स कर लूँ। अब इसको आप आधे घंटे के लिए रख दें। अच्छी तरह मिक्स कर लिए। अब मैं इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। अब मैं आपको फिर नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ इसका क्या। अब हम विंग्स को फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए। अब सारे विंग्स को मैदे में करेंगे, उसके बाद फिर पानी में, और उसके बाद फिर फ्राई करेंगे। ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत मज़े के होते हैं। फिर मैं ये मैदे में कोट कर रही हूँ। अब मैं इसे फ्राई करूँगी एक एक करके इसे। मीडियम आंच पे इसे फ्राई करेंगे। चेक कर रही हूँ। मैं इसे तलूँगी एक एक करके। चिकन विंग्स तैयार हो चुके हैं। आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।